तो देखिए दोस्तों, मैंने सारे नट खोल दिए, सारे नट यहाँ से स्क्रू ड्राइवर की सहायता से मैंने सारे नट खोल दिए। अब मैं इसको जो उठाऊंगा, देखिए उसके ऊपर का पार्ट मैंने निकाल दिया है। और ये देखिए यहाँ पर मैंने ऊपर का पार्ट जब निकाल दिया है तो यहाँ से जो है ये तार मुझे लग रहा है कि जो है ख़राब हो चुका है। ये तार मुझे चेक करना होगा दोस्तों, तो मुझे ये भी खोलना होगा, इसके लिए ये भी खोलना होगा मुझे। चलिए मैं जल्दी से खोल लेता हूँ इसे भी, और ये भी स्क्रू ड्राइवर की सहायता से ही खुलेगा। ये देखिए ऐसे करके खुल जाएगा ये देखिए नट निकल गया। इस नट को भी साइड कर देते हैं और ये वाला नट भी खोल देते हैं। ये देखिए ये भी खुल गया है, ये अलग हो गया, ये पट्टी अलग हो गई है, रबड़ आ गई है। ये देखिए तो कुछ इस तरह से निकलता है इसमें से। तो ये पहले जो है ये पॉलीथीन मैं अलग कर देता हूँ, देखिए देख रहे हो आप। और जो है ये सारे प्लास्टिक के जो है ये बबल आ गए हैं। तो ये देखिए मैं इसको निकाल लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, कनेक्शन कुछ इस तरह से हो रखे इसके, आप देख सकते हैं। तो हमें जो है मल्टीमीटर लेना पड़ेगा, मल्टीमीटर से इसे चेक करना पड़ेगा दोस्तों। चलिए मैं मल्टीमीटर ले आता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मैं मल्टीमीटर ले आया हूँ। मल्टीमीटर को बजर मोड पे डालना पड़ेगा। बजर मोड पे देखिए ये यहाँ पे ये रहा, ये है इसका बजर मोड। और बजर मोड को कैसे पहचानोगे आप, देखिए आप जब ये दोनों आपस में मिलाओगे, ये देखिए, तो जब आपस में ये मिलाओगे तो ये बोलेगा। तो ये है बजर मोड। आवाज़ आ रही है आपको? तो ये बोल रहा है बजर मोड पे डाल दिया है। अब मुझे जो है ये वायर जो है चेक करनी है एक एक करके। चलिए मैं दिखाता हूँ आपको।